गांव के पीछे जहां पेड़ों की छाया इतनी गहरी थी कि धूप भी अंदर जाने से डरती थी, वहां एक पतला मुड़ा हुआ रास्ता था। लोग कहते थे, उस रास्ते में कोई लौट कर नहीं आता, वो रास्ता इंसान को भटका देता है। पर हिमू ऐसा नहीं था जो डर से लौट जाए। उसकी आंखों में हमेशा जिज्ञासा यानी क्यूरियोसिटी जलती थी। एक सुबह हल्की हल्की खुशबू हवा में तैर रही थी, इतनी मधुर कि जैसे कोई फूल उसका नाम पुकार रहा हो। ये खुशबू मुझे बुला रही है। हिमू आगे बढ़ा। कुछ देर बाद पेड़ों की दीवार खत्म हुई और उसके सामने धुंध हटते ही धरती का स्वर्ग खुल गया। नीली घास, सोने जैसी धूप, गुलाबी नीले बैंगनी फूल और हवा में चमकती सफेद रोशनियां। ये कोई साधारण बगीचा नहीं था, ये था स्वर्ग बगीचा, एक जादुई जगह जहां प्रकृति सांस लेती थी। हिमू की आंखें फैल गईं, उसका दिल मानो रोशनी से भर गया। अचानक हवा रुक गई, फूल थरथरा उठे, जमीन पर रंगीन पाउडर सा तैरने लगा और फिर फूलों के बीच से गूंजती हुई चमकदार लहर उठी। उस लहर से निकली एक विशाल इंद्रधनुषी तितली। उसके पंख इतने बड़े और पारदर्शी कि हवा उनके आर पार बहती दिखती। हर पंख की हलचल हवा में रंगों के वृत्त बना रही थी। उसकी आंखें गहरी, दयालु और समझदार। वो डरावनी नहीं, जैसे कोई प्रकृति की मां। तितली जहां उड़ती, फूल खिल उठते, घास जुगनू की तरह चमकती, पत्ते संगीत बजाते। हिमू सिर्फ देख नहीं रहा था, वो महसूस कर रहा था। लेकिन उसने देखा, बगीचे के कुछ हिस्से सूखे और मुरझाए हुए थे। तितली उन पर उड़ी और उसके पंखों का रंग हल्का पड़ गया, जैसे वो कह रही हो कि सौंदर्य तब तक जीता है जब तक कोई उसकी देखभाल करता है। तितली धीरे से हिमू के सामने उतरी। उसके विशाल पंखों से नीली रोशनी निकली, जो सीधा हिमू के दिल को छू गई। उस रोशनी में एक मौन आवाज थी, तुम समझ सकते हो क्योंकि तुम महसूस करते हो। हिमू ने हाथ आगे किया। तितली के पंखों ने उसके हाथ को छुआ। एक ही पल में हिमू को लगा, वो बगीचे का दर्द, वो अकेलापन और उसकी चाह सब सुन सकता है। हिमू घुटनों पर बैठ गया। उसने सूखी मिट्टी को हाथों में लिया और आंखें बंद करके बोला, इतना सुंदर बगीचा अकेला क्यों रहे? मैं इसका रखवाला बनूंगा। तितली के पंख चमक उठे। उसके रंग पहले से अधिक गहरे हो गए, जैसे उसने हिमू को अपने दिल का हिस्सा मान लिया हो। तितली ने आसमान में चक्कर लगाया। उसके पंखों से रंगीन धुआं नीचे गिरा, जो मिट्टी पर पड़ते ही सूखी जमीन को जीवित कर गया। फूल हंसने लगे, हवा में संगीत गूंज उठा। स्वर्ग बगीचा फिर से सांस लेने लगा। और ये सब हिमू और तितली के साझे जादू से हुआ। तितली धीमे से नीचे आई। उसने हिमू का सिर चूमा, एक आशीर्वाद की तरह, और तभी उसके पंख चमकने लगे। पूरा बगीचा इंद्रधनुषी रंगों से भर गया। तितली आसमान में उठी, ऊपर और ऊपर, जब तक कि वो एक रंगीन तारा बनकर आकाश में नहीं खो गई। हिमू ने फुसफुसाकर कहा, मैं वापस आऊंगा। ये बगीचा अब मेरा भी है। सुंदरता खुद नहीं टिकती, उसे संभालने वाला दिल चाहिए। प्रकृति बदले में वही देती है जो हम उसे देते हैं। और जहां प्यार है, वहां जादू है।